हेलो तो मैं भाई लोगों कैसे हो सब लोग होपफुली ऐसे अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम सर रिव्यू करने वाले ये एक आरसी मॉन्स्टर कार का। तो सबसे पहले मैं आप सबको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं कार को, ये इसके ऊपर लिखा है टाइम ऑफ अ न्यू एडवेंचर और इसका इधर लिखा 4+ एज के लोग इसको चला सकते हैं और सिंपली यही सब लिखा है। और इधर ये इंस्ट्रक्शन कुछ दिया गया है कैसे कैसे चलाते हैं। रिमोट के बाद में मेड इन इंडिया है। तो चलिए गाइस अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं फटाफट से। तो इधर से बॉक्स ओपन हो गया, खुल चुका। तो सबसे सबको ये ग्रीन ग्रीन दिखता है इसके बॉक्स का और ये रिमोट का दिख चुका। तो निकालते हैं इसको। ओके बस डब्बा खाली हो चुका देख सकते हो। तो इसको हम सब देख देते हैं। उसके बाद ये रहा सकते आरसी कार जो कि कुछ ऐसी भाई लुक्स देखो, कई गजब के लुक्स है देख सकते हो। उसके बाद कौन सा कार रिमोट देख सकते हो। इधर का सेल डलता है तो हम सब सेल डाल लेते हैं फटाफट से। मतलब भाई को सेल में डाल दिए ये देखिए। और मैं बता देता हूँ जैसे कि जो बॉक्स था इसका, उसके ऊपर जैसे कि लिखा था कि भाई ऐसे ऐसे करने से लेफ्ट, ऐसे करने से राइट। और ये अब आगे जाएगी, ये पीछे जाएगी। और इधर एक सिंपली एलईडी दी गई है और ये ऐसे डिज़ाइन है, कुछ बटन वटन। और हम जैसे कार को बनाएंगे। कार के ऊपर एक व्हील है कि फुल्ली प्लास्टिक का। उसके बाद लुक्स देख सकते हो सब कुछ बढ़िया है। इसके अंदर ऐसे कुछ बना है देख सकते हो। बम्पर है अच्छा, ये देख सकते हैं नीचे इतना गैप है देख सकते हो। और भाई ये देखिए अलॉयस को। और इधर ये और भाई सस्पेंशन चेक करिए, मस्त है। तो इसको हम से स्टार्ट करने के लिए सिंपली ऐसे करेंगे। इधर भी एक एलईडी है तो इसको हम से जब ऐसे करेंगे तो भाई ऐसे करने पे इधर हाँ ये ऑन हो गया। तो इधर एक ग्रीन एलईडी जल रही है देख सकते हो, मस्त। अब इसको चला के गाइस चेक कर लो। तो सबसे ये रहा हम सबका रिमोट सिंपली। तो इससे चाहते हैं सबसे आगे करते हैं। तो भाई देख सकते हो जैसे कि ये आगे और ये पीछे, आगे पीछे। और इससे ये इसको हल्का कार का दिखा दो। और अब हमसे आगे। तो गाइस होपफुली ऐसे कोई वीडियो अच्छी लगी, अगर अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।